रेलवे प्लेटफॉर्म के किनारे पीली पट्टी क्यों लगाई जाती है, ये हर रेल यात्री को पता होना चाहिए। आपने भी ट्रेन यात्रा के दौरान प्लेटफॉर्म किनारे लगी पीली पट्टियों को जरूर देखा होगा। दरअसल ये पीली लाइनें प्लेटफॉर्म को सुंदर बनाने के लिए नहीं बल्कि सुरक्षा के लिहाज से लगाई जाती है, ताकि ट्रेन आने पर ट्रेन और पैसेंजर्स के बीच सुरक्षित दूरी बनी रहे। पीला रंग रात या कम रोशनी में भी अच्छे से दिख जाता है, इसलिए इसे ऐसे जगहों पर इस्तेमाल किया जाता है जिसे देखकर सुरक्षा नियमों का पालन किया जा सके। इसलिए आपसे अनुरोध है कि जब भी रेलवे स्टेशन पर कोई ट्रेन आ रही हो तो इस पीली लाइन के बाहर खड़े रहें और ये जानकारी शेयर करना भी ना भूलें।